बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपके लिए बहुत यूनिक रेसिपी लेके आई हैं। सबसे पहले ये देखिए, यहाँ पे दाल माश मेरे पास हाफ टेबल स्पून पड़ी है, आधा चम्मच वो शामिल कर दी है मैंने पानी में। फिर 1 चम्मच भरा हुआ चने की दाल का इसमें डालेंगे और साथ में 2 से 2.5 चम्मच जो है मूंग की दाल के इसके अंदर डाल के हम इनको भिगो के कम से कम 2 से 3 घंटे के लिए छोड़ देंगे। ये हमारा जो हमसाया मुल्क है उसकी एक रेसिपी है, वहाँ पे इसको राम लड्डू कहा जाता है, लेकिन मैंने इसको अपने स्टाइल से बनाया है और इसका नाम भी मैंने नेचर्स लड्डू रखा है। ज़रूर बनाइएगा और बताइएगा आपको कैसा लगा। यहाँ पे देखिए मुझे 3 से 4 घंटे हो गए थे भिगोई हुई दाल को। अब इसके अंदर ये मूली के जो पत्ते हैं ये इसका मेन इंग्रेडिएंट है। मैंने ये मूली के पत्ते काट के इसमें डाल दिए हैं और साथ में 1 टेबलस्पून अदरक कद्दूकस करके डाल दिया। अभी सबको बग़ैर पानी के कोशिश करनी है कि अच्छे से ग्राइंड कर लें। ये सब कुछ अच्छी तरह ग्राइंड हो चुका है। अब इसको बाउल में डालेंगे। चने की दाल का रेशो आप शुरू में कम या ज़्यादा भी रख सकते हैं। मैंने कम इसलिए रखा था क्योंकि ये मैश करने के बाद या ग्राइंड करने के बाद थोड़ी सी ये रनी सी हो जाती है। तो फिर इसको पहले तो अब हमने इसमें बाउल में डाल लिया है। अब मैं इसको अच्छी तरह से इस तरह से फेंटूँगी। फेंट लेने के बाद अगर मुझे ज़रूरत महसूस हुई तो मैं इसमें चने की दाल यानी कि बेसन जो है चने की दाल का, उसको ज़रूरत के मुताबिक ऐड करूँगी। इसको फेंटना बहुत ज़रूरी है अच्छी तरह से, ताकि सारा कुछ अच्छी तरह से आपस में मिक्सअप हो जाए। इसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड कर लीजिए अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट। और साथ में देखिए मुझे ज़रूरत महसूस हुई है तो तकरीबन 1 टेबलस्पून मैंने बेसन इसमें डाल दिया है और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। जब ये सब कुछ अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा तो फिर मैं इसमें तकरीबन 1 चुटकी 1 पिंच के करीब सिर्फ ये देखिए थोड़ा सा बिल्कुल मीठा सोडा डालूंगी, बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि हमने इसको पहले ही इसको बहुत अच्छी तरह फेंट लिया है। लेकिन फिर भी एहतियातन इसमें मीठा सोडा डाल लिया है ताकि ये अच्छी तरह से फूल जाएँ। अब इसकी चटनी बड़ी स्पेशल सी तैयार होती है। ये देखिए चटनी के लिए मैंने ये मूली के पत्ते, मिर्चें, अदरक, लहसुन और नमक डाल के इसको ग्राइंड कर लिया है। और अब ये जो है इनको जो हमारा बैटर तैयार था इसको फ्राई कर लेते हैं। आज आपको हम रेसिपी में बग़ैर ऑयल के भी ये पकौड़ियाँ बना के दिखाएंगे, क्योंकि जो डाइट वाले लोग हैं वो फिर कैसे खाएंगे इसको, किस तरह से वो मैनेज करेंगे, उनको भी बताएंगे कि वो किस तरह से खा सकते हैं। पहले हम ये ऑयल वाली आधा बैटर जो है वो मैं ऑयल में फ्राई कर रही हूँ, बाकी का जो आधा है उसको फिर हम दाल में करेंगे। मैंने 1 सब्ज़ मिर्च भी अंदर भर के डाल के यानी इसी में बैटर से उसके अंदर फिलिंग करके उसको भी फ्राई कर लिया है। ये देखिए मैंने फ्राइंग पैन में से ऑयल निकाल लिया है। इसमें बिल्कुल वही जो ग्रीस हुआ हुआ जो जिसके साथ ये पैन बस वही है, बाकी ये जो बाकी बैटर बचा था ये हाफ से थोड़ा सा कम था, ये इसमें डाल के हल्की आग पर मैं इसकी पकौड़ियाँ से बना लूँगी। और यकीन कीजिए इतनी अच्छी पकौड़ियाँ थी बग़ैर ऑयल के भी कि फ़ील नहीं हो रहा था कि ये लेस ऑयल में बनी है। थोड़ी देर लगी थी इनको कुक होने में। 2 ऑयल वाली थी जो वो 5 मिनट में होगी थी, इनको 15 से 20 मिनट लग गए थे। हल्की आग पर किया था ताकि अंदर से अच्छी तरह कुक हो जाए, लेकिन बहुत मज़े का और बहुत टेस्टी लगा था। और स्पेशली विंटर में ये बड़ी यूनिक और डिफरेंट सी रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आप बाद में अक्सर भूल जाते हैं लाइक करना, तो प्लीज़ अभी लाइक कर दें जब तक ये सलाद बन रहा है इसका। अच्छा, इसके सलाद में मूलियाँ कद्दूकस करके डाल दी हैं और मूली के पत्ते काट के चॉप करके डाल दिए हैं, धनिया और नींबू और नमक, ये 4 चीज़ें जो हैं इसके सलाद में डाली हैं। ठीक है, अब इस सबको मिक्स कर लिया अच्छी तरह। और जो हमारी लेस ऑयल या बग़ैर ऑयल की जो हमारी पकौड़ियाँ बननी थी वो भी ऑलमोस्ट रेडी होने वाली हैं। जब तक वो पकौड़ियाँ रेडी होती हैं तो हम जो हमारी फ्राई पकौड़ियाँ हैं या फ्राई जो लड्डू है नेचर्स लड्डू, उनको सर्व आउट करते हैं। ये सबसे पहले 1 चम्मच दही मैंने पैंदे में प्लेट के लगा दिया है। अब इसके अंदर ये जो है पकौड़ियाँ या जो नेचर्स लड्डू हैं, अब हम इसको इसके अंदर रखेंगे और साथ में अपने सैलड के साथ इसको पेश करेंगे। और जो चटनी बनाई है जिसमें हमने मूली के पत्ते, लहसुन, अदरक और नमक डाल के उसको ग्राइंड कर लिया था, वो इसमें रखेंगे। इसमें जो सबसे अहम और डिफरेंट चीज़ है वो मूली के पत्ते हैं। बहुत मज़े की चटनी और बड़ी प्यारी खुशबू और बहुत एक खस्ता सा टेस्ट आ रहा था अंदर से, बहुत अच्छा सा। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बताइएगा। ये देखिए आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक सलाद को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और जो हमने मिर्च बाद में फिल की थी इस बैटर के साथ, उस मिर्च को भी हम सर्विंग में इसके ऊपर डेकोरेशन के लिए लगाएंगे। आप चाहें तो 4 से 5 मिर्चें भी लगा सकते हैं, नहीं तो 1 भी रख सकते हैं अपने टेस्ट के मुताबिक। ये देखिए ये 1 मिर्च जो है ये हमने इसके ऊपर इस तरह से रख दी है। सिंगल अकलौती 1 ही मिर्च हमने ऑयल में फ्राई की थी, बाकी मैंने काट के तो ऊपर वो अपनी प्लेट में सर्व कर ली थी। ये वो प्लेट है जो लोग फ्राई खाएंगे और जो मेरे जैसे हैं हेल्थ कॉन्शियस वो इस तरह ये वाली पकौड़ियाँ खाएंगे। देखिए मुझे ज़रा चटपटी चीज़ें ज़्यादा पसंद हैं तो मैंने ढेर सारी चटनी अपने बाउल में डाल ली है। अब मैं ढेर सारा सलाद डाल लूँगी। आप भी कोशिश किया करें कि सलाद को ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें अपनी डाइट में।
और अब हम इसके ऊपर जो हमारी ये पकौड़ियाँ रेडी हो चुकी हैं, हमारे नेचर्स लड्डू रेडी हो चुके हैं, अब इसके ऊपर ये डाल देंगे। और ऊपर से चाहे तो और चटनी डाल लीजिए, मैंने तो और चटनी डाली है, योगर्ट का इस्तेमाल नहीं किया क्योंकि ये चटनी के साथ ही बहुत मज़े का लग रहा था और खाने में भी बहुत मज़े का था। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब, दोनों वर्जन आपके सामने पेश कर दिए हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। ईट हेल्दी एंड स्टे हेल्दी।